स्नो स्टॉर्म का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। स्नो स्टॉर्म का अर्थ होता है बर्फानी तूफान या बर्फ़ का तूफान, यानी कि जो बर्फ़ गिरने के साथ जो तूफान आता है, बर्फ़ का जो तूफान आता है उसको स्नो स्टॉर्म कहा जाता है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि हम बर्फीले तूफान से जूझते रहे तो आप कहेंगे वी बैटल्ड थ्रू द स्नो स्टॉर्म, वी बैटल्ड थ्रू द स्नो स्टॉर्म। या अगर आप ये कहना चाहें कि एक भयंकर हिमपात ने रेल मार्गों को अवरुद्ध कर दिया तो आप कहेंगे अ सीवियर स्नो स्टॉर्म ब्लॉक्ड अप रेल रोड्स, अ सीवियर स्नो स्टॉर्म ब्लॉक्ड अप रेल रोड्स। या अगर आप ये कहना चाहें कि बर्फीले तूफान से यातायात बाधित हो गया तो आप कहेंगे ट्रैफिक वॉज डिसलोकेटेड बाय द स्नो स्टॉर्म, ट्रैफिक वॉज डिसलोकेटेड बाय द स्नो स्टॉर्म। अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में YouTube पर सर्च कर सकते हैं। आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।